आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद प्याज निकलेगा या संतरा? जिनको लगता है इसके अंदर प्याज निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर संतरा है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं वहाँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड। मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती करता है। ये तो प्याज था दोस्तों, जिसका जवाब सही कमेंट कीजिए।